आप देखो नहीं, आपने सिस्टम से हटा दो, अनइंस्टॉल कर दो आईएएस को, तो ऐसे ही क्वेश्चन करो प्लीज यार, आप सिस्टम से निकाल दो बिल्कुल आईएएस को, बताइए क्यों दिया गया आपको ये, आपको इंटरनली क्या कर रहा है बोलो, आईएएस की सर्विस प्रोवाइड कर रहा है बेटे, दिमाग लगाओ, व्हाट इज एएसपी डॉट नेट, यू कैन मेक अ वेब पेज एंड यू कैन गेट आउटपुट, इट मीन्स द वेब पेज इज रनिंग ऑन सम सर्टेन प्रोग्राम, रनिंग ऑन सर्टेन प्रोग्राम विच कैन गिव आउटपुट टू एवरी क्लाइंट, इसका मतलब देयर इज अ सर्वर, व्हाट इज सर्वर विच कैन सर्व टू मल्टीपल क्लाइंट, हाउ एएसपी डॉट कैन रन विदाउट सर्वर, so if you install .NET it is capturing all the web services for the server itself or you can go physically with the what IIS, koi agar cheez aapko output de rahi hai so there is a one to many output and how you can achieve one to many output without not server, theek hai, so one server can connect to multiple clients or peer to peer connection, getting, so if ASP.NET not runs on the this option, it means you can go this, doesn't mean behind the screen no IIS is there, if you install the .NET it is capturing all the services for the IIS to run your website, okay, so if you have got a IIS in your system by installing explicitly or install .NET, you are getting the what IIS services by default there, okay, so aap jaise website create karoge with the name of the trial calls website name, trial is a website name, what sys does, it is a program, it is a part of IIS, it is behind the scheme, this part is encapsulated, if you go for this, whether you go for this or you go for this doesn't matter, if you go for this they also use what IIS, okay, but if you go for this you have to install the what IIS, okay, so in both case what sys does, if I click on this trial 456, take an example, and if I click on OK, so behind the screen sys is a program, that program is kept in C drive, Windows system 32 driver and http.sys, it is a system file, it is basically program written in C or C++. What it does, it allocate a unique number to identify your site called trial. Suppose there is a unique number, this is called 101 for the site called trial, and this site runs on which domain is called pool. So IIS is gives you default what is pool is called collection. Yahan dekho kare chalo usko, what is pool, pool is called collection, what is junction, it is a pool, pool of trains, pool of passengers, so everyone wants to go in default pool, there is a big area is called default pool, waiting room is called default pool, there is a reception place, reception area is called default pool, and after that you can go to different pool, it's called department of physics, department of chemistry,
every guest or every students come to the premises and they go to default area. It's called default pool. So what IIS does, they gives a default pool where you can run multiple websites. It means in single pool we can run the what? In a single pool we can run the what? Multiple website. Or you can create one own pool. If there is a one college, if there is a one gate, everyone has to go via this gate. Is a default pool. But there is a one more gate, only directors can go that by that gate. It's called separate pool. Fine? So collection of directors can go to that pool and all remaining can go by this pool. So IIS gives you a default pool where you can create multiple websites. So here I have the default pool, the trial one website, trial 1, 2, 3 website, multiple website can run on default pool. So now you have got two website, so 101 and 102. It is a unique number created by the SIS. And that site is running in what? Default. The SIS is a program which is a part of IIS, whether you go for file system or whether you go for IIS. So what SIS does, they create one unique number and plus your site runs on which pool. Default pool or in different reception area. सर मैंने पूछा था, वो कहते कि अगर हम फाइल सिस्टम में कोई आए तो HTTP सिस्टम पे नहीं जाता। नहीं, गलत बोल रहा है, देखो तो। अब किसी भी केस में जाओ, तो गलत बोल गया। अब किसी भी केस में जाओ, आप कहे बोले यूनिक नंबर जेनरेट हो गई, ठीक है? समझ गया? देखो कर। ठीक है, गलत बोल रहा हूँ। अभी आप यहाँ पे अब जैसे क्लिक करोगे ना, जैसे सिर्फ एक इस साइट के लिए 4, 5, 6 साइट के लिए एक यूनिक नंबर जनरेट कर देगा, इसको प्रोसेस आईडी नंबर, ठीक है? और ये साइट किस पूल में गई? तो हाँ, वो पूल जो आपकी आईडी है वो आईडी सिस में जाएगी और वो साइट किस पूल पे चल रही है वो सिस मेंटेन कर देगी। मतलब आप जैसे गए स्टेशन, आपके फादर को आपने कहा पापा मैं यहाँ पे खड़ी हूँ, यानी कहाँ पे खड़ी हूँ, मान लो इतना लंबा स्टेशन है, कहाँ तुम्हें खोजूंगा, पापा प्लेटफॉर्म नंबर 7 पे आ जाओ या रिसेप्शन पे आ जाओ, ये सब एंट्री करोगे अब रिसेप्शन पे आ जाओ, वो बोलो कौन होगा डिफॉल्ट पूल हो गया और उसके डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स का अवेलेबल सेपरेट पूल हो गए, समझ गए? तो यहाँ पे बातें समझ में आ गई? नहीं, सेपरेट है, आईएएस का सेपरेट मेमोरी, एक आईएएस है आपकी पूरी जंक्शन, क्या बोलो, एक आईएएस है और उसके डिफरेंट डिफरेंट क्या बोलो बफर, समझ गए? जैसे आप अजमेरी गेट से भी जा सकते हो और एक और क्या है बाड़गंज से भी जा सकते हो। जितना पुल क्रिएट कर सको, ये डिपेंड करता है रैम के साइज पर। नहीं, ठीक है, तो इफ यू क्रिएट ऑन वेबसाइट, ठीक है, अभी मैं क्या सीख रहे हैं आर्किटेक्चर ऑफ ASP.NET, आपको मैंने दिखा दिया ASP.NET स्पेस क्या है और कोड बिहाइंड क्या है, वो बच्चे भी काम कर लेंगे, बटन को ड्रैग एंड ड्रॉप, मैं कितनी बार बोलूँ बात को यार, छोड़ो उसको। आर्किटेक्चर ऑफ ASP.NET क्या है, ये कोई आपसे पूछे व्हाट इज आर्किटेक्चर ऑफ ASP.NET, यहाँ से स्टार्ट कर, कोई पूछे व्हाट हैपेंस इफ यू रिक्वेस्ट एनी वेब साइट, आप साइट को रिक्वेस्ट करोगे तो क्या होगा? सर साइट को रिक्वेस्ट बहुत बात की बात है, साइट तो पहले क्रिएट हो,
अब स्टार्ट कहाँ से करो, क्रिएशन से, देन यू गो फॉर रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स. अब रिक्वेस्ट के समय क्या होगा वो देखना है, और रिस्पॉन्स के समय होगा क्या वो देखना है. अभी हम लोग कहाँ पे, क्रिएशन पे. एक मिनट, ये सबकी मस्ती है, सब काम पहले नहीं कर सकते पहले मलाय इडियट. ठीक है अंकल, सो फाइनली व्हाट हैपेंस व्हेन यू रिक्वेस्ट अ वेबसाइट. ये वेरी पोलाइट आंसर, सर बिफोर रिक्वेस्टिंग अ साइट आई हैव टू फर्स्ट क्रिएट अ साइट. साइट मीन्स इट इज होस्ट ऑन समवन, देन वी कैन रिक्वेस्ट और वी कैन डू रेस्पॉन्स. दिस इज स्टेज, दिस इज स्टेज, दिस इज ऑडिटोरियम, दिस इज अ प्लेस आई कैन गो फॉर टेकिंग अ क्लास. यू गिव मी सम प्लेस आई कैन टेक द बैच. That stage is called what? Pool. It's collection of items. I need to have a table, chair, computer, the marker, the board. It's my pool area. Okay? So we discuss step one, the creation time. Within this time, sis is ready to create the unique number of process ID to recognize the site, plus site runs on which pool, default pool, or I have created my own pool. ठीक है? तो site हमारी इस system पे बनी, और हम कहीं और कर रहे हैं तो वहाँ हमें virtual machine बनी. वो फिर इस तरह. टाइम खराब होता है, मैं क्या करूँ सर, ये लोग बैठे के खिलाफ बस मस्ती मारते हैं. दे वॉन्ट टू वेरी गुड एनी कॉपरेशन एंड अभिषेक गाने के सारे बंदे हैं, सबकी मस्ती है, सब कल से टाइट करता हूँ. संख्या इडियट है, इडियट अक्ल भी नहीं है, मैनर ही नहीं है पहली बार. डाउनलोड ही बंद करें बच्चे बैठे गूगल करके क्या करूँ, बस ऑफ द नेट, नेट नहीं चलाया. अब देखते हैं स्टेप टू में क्या, व्हाट इज स्टेप टू, रिक्वेस्ट टाइम.
नाउ साइट इज रेडी ऑन द हाईएस्ट लेवल. Ensure that number is generated along with the mud pool. That is your site name, recognized by, represented by the unique number and what? Let it fall. As soon as when client requests a site by the URL is called endpoint. HTTP server name computer, then your site name. We don't want to mention the process name. Yes, always you go for server name. It will take always as your computer as a local host. Fine. So don't try to mention in client server the local host. It refers to your computer because this and the not process number is called the site name. Is your plan. Okay? Site name. Whenever you request us any website, the sys will step 2 on the server side. On the server side, this file again, not file, this program again, getting the request, step 2, getting the request and checks whether this site runs on which pool. If site exists, first check the word existence of the website. If it is at the default pool or in other pool. So what sys does, they can transfer your request to what? Appropriate pool. Okay? Because we can have several pool and a site might be part of single pool. Okay? So in case two, whenever client request any website, sys is retrieving the site request and checks whether the site exists or not. If it is exist, what is the default pool of that website or pool of that website, and they can forward your request to that particular pool. Now you are in particular pool. As you can say, the company is having one girl called reception, and she is having one file. Within this register, all the department name are written and they are working there. So they maintain everything. So if any customer goes to meeting that any person, they can forward the request to a particular pool. Step 3. Once your request is forwarded, step 2 collapsed. Once your request have been forwarded to what? The desirable pool. Then we require thread. We require thread to work in that pool. It's called worker process. What is step 3? Once the request is transferred to corresponding pool, so after reaching in that pool, we require worker process. So what is worker process? As a thread. As a what? Thread. Ab maan lo mujhe bola gaya ki AK Sharma us wali building mein baithe hain 403 number mein. Mere request ko kahan forward kiya gaya bolo? 403 पे
वहाँ किसी का होना मस्ट है यार, वहाँ किसी बंदे का होना मस्ट है, इट इज कॉल्ड ट्रेड। अगर मैं वहाँ चला भी जाऊँ तो मैं क्या करूँगा? सो व्हाट इज वर्कर प्रोसेस एज ए थ्रेड? हम क्यों बोलते हैं? आप क्लास का ऑब्जेक्ट कहाँ बनाओ? आप डॉट नेट क्या किसी भी लैंग्वेज में अंकल, आप क्लास का ऑब्जेक्ट देखोगे? अभी दिखा, क्लास ए, देयर इज अ क्लास बी। मैंने यहां पे आकर ए स्पेस ए वन न्यू ए कर दिया, और मैंने यहां पे आकर ए वन डॉट फंक्शन कर दिया, और यहां पे क्या कर दिया? पब्लिक वर्ड शो। आई एम डिस्कसिंग व्हाट इज वर्कर प्रोसेस। दिस इज करेक्ट और नॉट? इज इट करेक्ट? दिस कैन बी एप्लीकेबल और नॉट? एनीबडी यार, दिस कैन बी हैपन? हाउ मेनी गाइस सेड यस रेज द हैंड? दिस कैन नॉट बी हैपन। आप एक दूसरे सुनो, आप दूसरे क्लास में आकर आप यहां बना सकते हो ऑब्जेक्ट क्या? देखते हैं। अब यहां मेन डाल दो, मेन रख दो, मेन रख दो। चलो मेन रख दो। इज इट पॉसिबल? सेव करो, देखते हैं। 3 to 5 फोल्डर t.cs। सर आपको दिक्कत हो जाएगा इंटरव्यू बोलने के लिए, व्हाट इज वर्कर प्रोसेस? एंड टॉप लेवल बेटा दे विल आस्क व्हाट इज वर्कर प्रोसेस। बताए आपको बिल्कुल फिट क्वेश्चन। डिफाइन द वर्कर प्रोसेस इन ESP.NET। ये व्हाट इज वर्कर प्रोसेस? चलो सेव कर लिया एंड गो टू कमांड प्रॉम्प्ट। CD 3 to 5 CSCT.CS। वही लाइन नंबर 16। बच्चों में कहां फंस गए? कुछ नहीं आता। आप बिना मेन का अंकल ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हो, बट फंक्शन कॉल करने के लिए मेमोरी इज नीडेड, थ्रेड इज नीडेड। क्या करें? लो करें, हटो इसमें। अब पॉसिबल है? अब तो बोलो हाँ या ना। मुझे नहीं पता, बताओ क्या है? नहीं पॉसिबल है, हो जाएगा? कुछ नहीं आता है इनको, जीरो भी नहीं है। इनको कोई पढ़ा सकता है, रिक्शा वाला, पान वाला, सब पढ़ा सकता है, फिर भी पढ़ा देगा इनको, कर सकते। इनको कोई भी गधा बना सकता है, कोई भी गधा। बिना मेन का ऑब्जेक्ट क्रिएट हो सकता है अंकल, बट फंक्शन कॉल होने के लिए थ्रेड चाहिए। बोलो कौन? मेमोरी चाहिए। ऑब्जेक्ट तो क्रिएट हो गया भाई, काम कौन करेगा? पहले पैसा तो दो, वहां जाना है, मेमोरी दो। अगर सीपीयू नहीं है तो प्रोसेसिंग नहीं होगी। इसका मतलब सीपीयू क्या है? बोलो, वर्कर प्रोसेस है। एक आदमी अगर जिंदा है, अरे एक आदमी मर गया तो डिफरेंस क्या है? वो भी ऑब्जेक्ट है,
ये भी ऑब्जेक्ट है, उसके पास प्रोसेस नहीं है, जो लाइव नहीं, मतलब उसके पास थ्रेड नहीं है। वी कैन क्रिएट एन ऑब्जेक्ट विदाउट मेन, नो प्रॉब्लम एट ऑल, बट अंकल आई कैनॉट कॉल एनी फंक्शन ऑफ दैट ऑब्जेक्ट विदाउट द वट। अब एक काम करो, अब एक काम करो, ये कर दिया ना, अब यहां पे आप क्या ले लो, अब यहां पे क्या ले लो, कंस्ट्रक्ट पब्लिक की, ये लिख दिया, ये लिख दिया, कंसोल डॉट राइट लाइन, उसकी चलेगा जी, ये चलेगा, अरे बोलो, नहीं चलेगा, चलना चाहिए। ज्योतिषी बैठे हैं, पंडित बैठे हैं मीटिंग के, वो जाना चाहिए, जरा देखो अंकल, मैंने क्या करा, ये मेरी कंस्ट्रक्टर है, पब्लिक है, मैसेज भी लगा दी, क्लास की बना भी दी ऑब्जेक्ट, कहां कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है, आप ये प्रोग्राम किसी को दिखाओ सब बोलेंगे चलेगा चलेगा। उनको मेन का मतलब ही पता, मेन है क्या, अरे मेन इज अ थ्रेड, अ थ्रेड इज कॉल्ड लाइटवेट प्रोसेस, थ्रेड इज अ लाइटवेट प्रोसेस, थोड़ी भी सांस चल रही है या हो जाएगा, बच जाएगा, लगाओ इसको ऑक्सीजन, तब पंप दो, पर सांस तो चले पहले, इतना पंप दूंगा, पर सांस ही नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल पॉइंट भी नहीं है, ग्राफ इज शोइंग जीरो साइन, कोई फायदा नहीं, थ्रेड इज द वर्ड, लाइट वेट प्रोसेस, थोड़ी भी सांस चल रही है, थोड़ी भी पल्स है, थोड़ी भी पल्स है, थोड़ी भी पल्स है, इट्स अ लाइट वेट प्रोसेस, पल्स तो है ना, कीप ऑन वेंटिलेटर providing oxygen, is it for 24 hours for the ventilator, might we can get a better pulse, but no pulse, no use of ventilator, he is declared to be as a dead, thread is a what, lightweight process, aur constructor call to hoga, बट कॉल होने के लिए रिक्वायर्ड वर्ड मेन, कुछ नहीं है यार, ये बेकार है, पता मैं ऐसे नहीं बोलता किसी को, इनको मैं क्या क्या पढ़ाऊं, इसलिए कुछ नहीं करके आए तीन साल, कुछ नहीं, जीरो भी नहीं है, ऑब्जेक्ट तो बन गई, सब बोलते कंस्ट्रक्टर कॉल हो गया, अरे कंस्ट्रक्टर भी कॉल होने के लिए आई रिक्वायर्ड वर्ड, मेमोरी करिए प्रोसेस, हाथ ऐसे है, मैं काफी कमजोर, जीरो से थोड़ा ऊपर, ऐसे तो कर सकता हूं ना, बट ऐसे भी नहीं हो रहा है, इसे क्या बोलते हैं, क्या है ये, इसमें पैरालिसिस अटैक हो चुका है, इसका प्रोसेस क्या बोलो, बंद हो चुका है, प्रोसेस इज क्लोज्ड, पर आदमी जिंदा है, ये अंग उसका रहे या ना रहे एक ही बात है, पैरालिटिक अटैक मीन्स ये थ्रेड मर गया,
बट ये थ्रेड तो जिंदा है, नहीं है समझ में? अब मेन थ्रेड कौन है? ये मेन थ्रेड है, ठीक है, आया समझ में? तो देख लीजिए, अब इसको मैं कहाँ डाल दूँ? तो मेन से क्या मिलता है बोलो? प्रोसेस। अब प्रोसेस का जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो कौन है बोलो? थ्रेड है। तुमको कैसे समझाया? सुनो कदे, सुनो क्या मैं पढ़ाऊँ। अरे यार आपने देखा है वो पटाखा देखा है? चिंगारियाँ निकलती हैं, काफी सारी चिंगारियां निकल रही, और उसमें एक चिंगारी जो है एक, वो क्या बोलो? थ्रेड। और उस एक थ्रेड से आप जल सकते हो। सोचो करे, इतने मल्टीपल थ्रेड से तेरा क्या होगा? अब पूरी जो निकल रही है जहां से आग, वो पूरा क्या बोले? एक प्रोसेस है। एक प्रोसेस के मल्टीपल करे, एक प्रोसेस के मल्टीपल लाइट वेट प्रोसेस हो सकते हैं, और हर लाइट वेट जो प्रोसेस होगा वो क्या लगा बोलो? थ्रेड है। क्या होता है नीचे जो रखते हैं गधे? क्या है ढक्कन? दीपावली में क्या रखते हैं नीचे? अनार। वो क्या बोलो? एक प्रोसेस, और जो निकल रहा है सारे लाइट वेट को जोड़ दो, एक प्रोसेस है। और एक प्रोसेस को फ्रेगमेंटेड कर दो, क्या बोलो? लाइट वेट है। लाइट भी नहीं है यार, एकदम इन सब लोगों के पास लाइट वेट भी नहीं है। क्या पढ़ाया इनको? जो पढ़ा मैं डब्बा खोल देखो। तो मेन क्या बोलो? एक मेन एक।